तो हेलो गाइस, आज हम आपको बिना लाइट के जैक लगा बताएंगे। ठीक है, ये देखिए, आज हमारे पास एक कस्टमर का फ़ोन आया था। तो हमारी HMT मशीन ये रही जो कि काम नहीं कर रही। आज हम आपको बिना इसके सिखाएंगे। ये देखिए, वर्क नहीं है बिल्कुल, फ़ोन ऑन है, बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा। ठीक है, चलिए सबसे पहले आप एक पेंच खोलिए। तो देखिए गाइस, बहुत ही सिंपल तरीका है। हल्का सा हम तेल देंगे। ये देखिए, ये उतर गया है जैक, इसको फेंकेंगे और थोड़ी सी सफाई की ज़रूरत। ये देखिए, प्रिंट क्लीन हो चुके हैं और ये जैक लेंगे, कुछ नहीं करना। तो ये देखिए, बहुत ही सिंपल है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस। मशीन से और भी जल्दी। ये देखिए, बिल्कुल लग चुका है, और इसका हम नोट करेंगे। और ये देखिए, आप बिल्कुल उठ जाओ, जैक दिखाओ साइड से। ये देखिए गाइस, बिल्कुल क्लीन। और अब आप इसको लगाएंगे वापस। चलो स्टार्ट। ये देखिए गाइस, 100% वर्क करेगा। चलिए चार्जिंग स्टार्ट। हम इसको हम वापस उसी में फिट कर देंगे। देखिए, जल्दी करो उस्ताद, एक 2 मिनट 3 मिनट की वीडियो बनेगी। और ठीक है, एक बार और मैं आपको फूल चालू करके पैक करके चला के दिखाता हूँ। चार्जिंग चेक करो उसकी। ये देखिए गाइस, पहले नहीं चल रही थी, अभी एक मिनट रुको, फोकस करने दो। ये देखिए कितना आसान तरीका है। ये देखिए, तो गाइस फॉलो करें, लाइक करें और अपने भाई को सपोर्ट करें। इसी तरीके की नॉलेज मैं आपको देता रहूँगा।